हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लेकर आ चुका हूं। वैसे इसको इन्फॉर्मेशन भी नहीं कह सकते, एक तरह से आप लोगों का एक डाउट क्लियर करने के लिए वीडियो लेके आया हूं। बिकॉज दोस्तों पिछले 2-3 दिनों से मुझे कई सारे डीएम आ रहे थे कि एक इन्फॉर्मेशन दो कि जो हमारे इस समय हिमाचल में 6 मई से लेकर यानी आज से 16 मई तक जो कर्फ्यू शुरू हुआ है, लॉकडाउन कर्फ्यू टाइप ही, उससे रेलवे पे कोई असर पड़ रहा है या नहीं। यानी कालका शिमला रेलवे हो या फिर कांगड़ा वैली रेलवे हो, दोनों में कोई फ़र्क है या नहीं, यानी ये कंटिन्यू चलती रहेंगी या इसमें भी कुछ बदलाव ऊपर-नीचे आएँगे। तो वही इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों तक पहुँचाने के लिए आज हाज़िर हूँ आपके सामने। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हिमाचल प्रदेश के अंडर आने वाली 3 मेन रेलवे लाइन में से 2 नैरो गेज है, जो कि कालका शिमला रेलवे और कांगड़ा वैली रेलवे, जिसको आप सभी लोग जानते होंगे। दोस्तों ये जो रेलवे लाइन है फिरोजपुर डिवीज़न के अंडर है। कांगड़ा वैली रेलवे और कालका शिमला रेलवे जो है ये अम्बाला डिवीज़न के अंडर है और ये हरियाणा और पंजाब के हैं, ये हिमाचल की डिवीज़न नहीं है। तो इससे दोस्तों एक बात तो आप लोगों को ये बता दूँ कि हिमाचल के अंडर होने वाली किसी भी एक्टिविटी का असर इनमें कभी नहीं पड़ सकता, बिकॉज़ ये हिमाचल के अंडर आती ही नहीं है रेलवे लाइन, ये एक फिरोजपुर डिवीज़न के अंडर आती है। ये बस नाम का है कि हिमाचल में रन करती है, इसलिए हिमाचल की रेलवे लाइन है। बाकी दोस्तों दूसरी बात कुछ इस टाइप से है कि हिमाचल में जो कर्फ्यू लगा है उसमें आप लोगों ने शायद देखा होगा कि जो ट्रांसपोर्टेशन है वो मेंटेन है, जैसे पहले थी वैसे ही चल रही है। बस हाँ, कुछ टाइम्स चेंज हुए हैं गाड़ियों के, जैसे बसेस का जैसे कोई 1 चलती थी तो वहाँ 1 से 2 कर दी है या 2 से 1 कर दिया, कुछ इस टाइप का हुआ है, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन सारी की सारी वैसी की वैसी रन कर रही है। उसी तरह दोस्तों रेलवे में भी कोई असर नहीं आने वाला है, ये भी बिल्कुल जैसे चल रही थी वैसी की वैसी अपनी सेवा आपके लिए देती रहेगी। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये जो दोनों रेलवे लाइन ये आउट स्टेट से आती है, तो हो सकता है इन फ्यूचर कभी भी गवर्नमेंट ये ऑर्डर दे दे कि रेलवे में भी आपको कोरोना नेगेटिव की रिपोर्ट चाहिए या फिर कुछ भी ई पास वगैरह जो होता है वो आपको वहाँ पे लगे। अभी तक ऐसा कोई नहीं है मेरे ध्यान में, होगा तो मैं आपको वीडियो बना के जरूर बता दूंगा। अभी तक तो है नहीं, जब होगा तब देखेंगे। तो इससे दोस्तों ये बात तो साफ है कि अभी तक रेलवे में कोई भी असर नहीं हो रहा है इस कर्फ्यू का। हाँ दोस्तों, अगर आप लोग ट्रैवल करना चाहते हो तो अपनी सेफ्टी पे करें, सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइज़र वगैरह सब कुछ यूज़ करें, बिकॉज़ अभी तक कोविड हटा नहीं है। बाकी दोस्तों यही थी आज का छोटा-सा आपके डाउट के लिए वीडियो बनाई मैंने कि रेलवे में कोई असर हो रहा है या नहीं, तो वो आपको इस वीडियो के दौरान समझ आ ही गया होगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।